الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو دین اسلام کی ہر چھوٹی بڑی بات سکھائی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ اعمال کیا ہیں اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک ناپسندیدہ باتیں کیا ہیں ان سے واقف کروایا نیکیوں میں آگے بڑھنے کی تعلیم دی اور برائیوں سے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لینے کا ادب ہم اور آپ کو سکھایا اور یہ بات ہم اور آپ کو سمجھائی بتلائی کہ اس دین پہ عمل کرنے میں ہماری دنیا اور ہماری آخرت دونوں ہی جگہ کی بھلائی اور دونوں ہی جگہ کی کامیابی اور کامرانی مضمر ہے۔ حاضرین جمعہ، ہم جن ایام سے گزر رہے ہیں یہ ذی‌الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں سے، عشر ذی‌الحجہ کی فضیلت آپ نے سنی کہ ان ایام میں کی جانے والی نیکی انسان کی زندگی کی افضل ترین نیکی ہے، عام دنوں میں کی جانے والی نیکیوں کے مقابلے میں ان دنوں کی جانے والی نیکی اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ محبوب ہوا کرتی۔ بہت ساری نیکیاں ہم اور آپ کرتے آ رہے ہیں اور ابھی باقی 2-3 دن جو رہ گئے ہیں ان میں ہمیں اسی خیر کے کام کو آگے بڑھا لے جانا چاہیے اور اس کے بعد 10 ذی‌الحجہ کا دن آنے والا ہے، عید الاضحیٰ کا دن ہے، عید کا دن ہے، قربانی کا دن ہے،
और इस हवाले से बहुत सारी बातें, बहुत सारे मसाइल हैं जिनका वक्त रहते हुए जान लेना हमारे और आपके लिए ज़रूरी है, इसलिए कि इबादत भी, ये बात हमारे और आप से मतलूब है कि जो इबादत हम और आप करते हैं वो इबादत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपकी शरीयत के मुताबिक हो, और अल्लाह के नबी की सुन्नत के मुताबिक अमल हो। उसके लिए ज़रूरी होता है कि आदमी को ये मालूम हो कि नबी की सुन्नत क्या है, नबी का तरीक़ा क्या है। तो ये जो बाकी अय्याम हैं, इन दिनों में जो आने वाले अमाल हैं, इन अय्याम से मुताल्लिक अहकाम को आज इस खुतबा जुमा में बड़ी मुख्तसर सी वजाहत के साथ आपके सामने मैं रख देना मुनासिब समझता हूँ। सबसे पहली बात तो आपके सामने ये रखना चाहूँगा कि ये अय्याम तकबीरात के हैं तो कसरत से तकबीरात कहा करें। याद रखें, तकबीरात एक तो ये हैं कि आप चलते फिरते, उठते बैठते, नमाज से बाहर भी और उसके अलावा भी, हत्ता के बाजार में भी हम और आप हों, चलते फिरते हमारी ज़बानों पे तकबीर होनी चाहिए। और इक्का दुक्का आदमी जैसे हजरत अबू हुरैरा और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा कहा करते थे, बाजार में जहाँ मुसलमान होते वहाँ ज़रा बुलंद आवाज़ से तकबीर आप कह लें। सहाबा ऐसे करते थे कि बाजार में निकल के बुलंद आवाज़ से तकबीर कहते, ताकि चूँकि पूरा बाजार मुसलमानों का था तो सारे के सारे मुसलमान उनकी तकबीर पर तकबीर कहते। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ बुलंद आवाज़ से ही तकबीर कहना चाहिए, चलते फिरते, उठते बैठते कसरत से इन दिनों के अंदर तकबीरात कहते रहना चाहिए। एक तो ये सुन्नत है जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अय्याम की फजीलत बयान करने के बाद कहा, फअक्थिरू फीहिन्ना तहमीद व तहलील व तकबीर, कि इन दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाहु अकबर कसरत से पढ़ा करो, कसरत से कहा करो। यानी चलते फिरते तकबीरात कहना, चलते फिरते ला इलाहा इल्लल्लाह कहना, चलते फिरते अल्हम्दुलिल्लाह कहना, ये जारी रहना चाहिए। एक और चीज़ है जिसे तकबीरात मुकय्यदा कहा जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका सबूत नहीं, यानी अल्लाह के नबी से इस अमल का तज़किरा नहीं मिलता, लेकिन हजरत अली इब्ने अबी तालिब और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से यह मरवी है, यह मनकूल है कि वो नौ ज़िलहिज्जा की जो सुबह होती थी, नौ ज़िलहिज्जा की फजर के बाद से 13 ज़िलहिज्जा की जो असर की नमाज है, हर नमाज के बाद तकबीरात कहा करते थे, हर नमाज के बाद तकबीरात कहा करते थे। ये हजरत अली इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा का अमल है। इस अमल को अहले इल्म ने कहा कि अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, अल्लाह के नबी ने कहा अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाएर राशिदीन अल महदीयीन मिन बादी, मेरी सुन्नत की भी पैरवी करो और मेरे बाद जो खुलफाए राशिदीन हैं उनकी सुन्नत की भी पैरवी करो। हजरत अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और दीगर सहाबा के अमल के पेश नज़र ये सुन्नत है कि आदमी नमाजों के बाद, जमात के बाद तीन तीन मरतबा तकबीरात कहे, तीन तीन मरतबा तकबीरात कहे। ये नमाज फजर नौ ज़िलहिज्जा की शुरू हो, उसके बाद से 13 ज़िलहिज्जा की नमाज असर के बाद तक ये सिलसिला जारी रहना चाहिए। अलबत्ता इसमें इस मसले का ख्याल रखें, ये जमात कोर्स में यानी इज्तिमाई शक्ल में एक ही आवाज़ में कहें ये सही नहीं। हर आदमी जैसे सलाम फेरने के बाद अपना अपना जिक्र करता है, तकबीरात भी ऐसे ही अपने अपने अंदाज में हर आदमी को तकबीरात कहते रहना चाहिए। ये तकबीरात वाली इबादत है जो इन दिनों में हम और आपको करना है। अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से हम और आपके सामने अरफे का रोज़ा आने वाला, नौ ज़िलहिज्जा का ये रोज़ा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, 9 तारीख को ईद से एक दिन पहले ये रोज़ा अल्लाह के नबी रखा करते थे। हमारे और आपके लिए भी सुन्नत ये है कि 9 ज़िलहिज्जा ईद से एक दिन या अरफे का रोज़ा हम और आप रखें। एक दिन का रोज़ा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया 2 साल के गुनाहों का कफारा बनता है। अल्लाह के नबी से सहाबी ने पूछा, अल्लाह के नबी अरफे का जो रोज़ा अगर कोई आदमी रखता है तो उसको क्या अजर मिलेगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया, मैं अल्लाह ताला से इसकी उम्मीद रखता हूँ कि ये गुजरे एक साल और आने वाले एक साल के गुनाहों का कफारा बन जाएगा। ये अरफे का रोज़ा भी हम और आपको रखना चाहिए, इसलिए कि एक दिन के रोज़े से 2 साल के गुनाहों का अगर कफारा हो सकता है, ये बहुत बड़ी फजीलत है जो हम और आपको अपनाने की कोशिश करनी चाहिए। 9 ज़िलहिज्जा के बाद 10 ज़िलहिज्जा का दिन आता है। 10 ज़िलहिज्जा का दिन ईद उल अज़हा का दिन है।
इस दिन हमारे और आपके सामने दो बड़ी इबादतें, ईद उल फितर में हमारी एक इबादत होती है, वो ईदगाह जाकर नमाज बाजमात अदा करना। लेकिन ईद उल अज़हा में अल्लाह ताला ने दो दो इबादतें हम और आपको अता फरमाई। पहली इबादत नमाज है जो ईदगाह में हम और आप जाकर पढ़ते हैं, और ईद से मुतालिक मुख्तलिफ सुन्नतें आमाल हैं जिनके हम और आपको पाबंदी करनी चाहिए। क्या क्या आमाल हैं, मैं बड़ी मुख्तसर अंदाज में आपके सामने जिक्र कर दूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि ईद के दिन सुबह हम और आप नमाज से, नमाज फजर से आगाज होता है, नमाज से फारिग होने से पहले या बाद आदमी को गुस्ल करना चाहिए, इसलिए कि ईद के दिन के लिए गुस्ल करना ये सुन्नत है। आदमी गुस्ल करे, ये सुन्नत है सबसे पहले कि आदमी गुस्ल करे। गुस्ल करने के बाद अल्लाह ताला ने जो कपड़े दिए हैं उनमें से जो बेहतर कपड़े आपके पास, अच्छे और पाकीज़ा जो कपड़े हैं, और ख़ास तौर पर अगर आपके पास कोई खुशनुमा लिबास है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद के दिन जो आपके पास ज़्यादा अच्छी आबा या अच्छी कबा आपके पास होती वो अल्लाह के नबी पहना करते थे, आप बेहतर से बेहतर लिबास का इंतखाब करके रखें, ईद के दिन वो कपड़ा पहने। तीसरा काम, ईद उल अज़हा के दिन ये सुन्नत है कि ईदगाह जाने से पहले आदमी कुछ न खाए, आदमी कुछ खाए नहीं, ईदगाह से वापस आने के बाद जो कुर्बानी का गोश्त होता है उसमें इब्तिदा करना, ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है। ज़रूरत पर अगर आदमी पानी पी लेता है कोई हरज की बात नहीं। और दूसरी बात ये भी याद रखें हम और आप कि अगर कोई आदमी बीमार है, जैसे शुगर पेशेंट बहुत सारे अहबाब होते हैं, उनके लिए मुश्किल होता है कि सुबह 9 बजे तक या 8 बजे तक या बसा अवकात 10 बजे बाज़ मुकामात पर उतनी देर तक बगैर खाए पिए रहें। इस्लामी शरीयत आपकी अगर सेहत का नुकसान होने वाला है तो आपको इसकी इजाज़त बिल्कुल है कि आप ईदगाह जाने से पहले कुछ खाकर जाना चाहते तो ये सुन्नत फ़र्ज नहीं है, आप पर एक मसनून अमल है, अगर कर सकें बहुत अच्छे, लेकिन सेहत का नुकसान करके अमल करने का हुक्म इस्लामी शरीयत में आपको नहीं है। आप अगर खा पी कर ईदगाह जाते हैं तो खा पी कर जा सकते हैं। ईदगाह के लिए हम और आपको निकलना है, तकबीरात कहते हुए निकलें, अपने घर से तकबीरात कहते हुए निकलें। ज़्यादा बेहतर ये है कि आदमी पैदल चलकर ईदगाह आए, आदमी पैदल ईदगाह ये ज़्यादा बेहतर है। लेकिन अगर पैदल नहीं आ सकता, ज़रूरत पर सवारी, ख़ास तौर पर औरतें उम्र दराज हैं, बच्चे हैं, या आपका घर खुद भी मसाफत ज़्यादा है, आप अगर सवारी पे आना चाहें तो बिल्कुल आ सकते हैं, जायज़ है। लेकिन जहाँ से आएँ जैसे आएँ तकबीरात कहते हुए ईदगाह आएँ। ईदगाह जब हम और आप पहुँचें, इस्लामी शरीयत के मुताबिक हम और आपको इस बात का हुक्म है कि ईदगाह पहुँचने के साथ हम और आप नमाज की शुरुआत करें। लेकिन चूंकि हमारे पास एक तयशुदा वक्त होता है, उस वक्त तक अगर इंतज़ार किया जा रहा है तो याद रखें ईदगाह में इमाम के आने तक यानी नमाज का वक्त शुरू होने तक आप तकबीरात कह सकते हैं, लेकिन ये तकबीरात भी इनफरादी होनी चाहिए। हर आदमी जैसे नमाज के बाद का जिक्र अपने अपने तौर पे करता है, ईदगाह में भी तकबीरात अपने अपने तौर पे कहना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह ईदगाह में हमारे पास इस मसले पे बहुत पहले से अमल हो रहा है कि वो जो इज्तिमाई शक्ल में एक साथ मिलकर तकबीरात कहने का मसला था उस पर रोक लगाई गई, बताया गया, अमल हो रहा है। ख्याल रखें कि लोग अपने अपने तौर पर तकबीरात कहते रहें, लेकिन जैसे ही वक्त हो, जैसे ही इमाम नमाज पढ़ाने के लिए आगे बढ़ जाए, आपको अपनी तकबीरात वगैरह से रुक जाना चाहिए। ईद की नमाज सबसे पहले पढ़ी जाए। ईद की नमाज जब पढ़ी जाए लोगों को ख्याल रखना चाहिए कि ये वो नमाज नहीं है फ़र्ज नमाज की तरह, जैसे फ़र्ज नमाज से आदमी पीछे नहीं रहता, साल में आने वाली एक ईद में भी अगर आदमी पीछे रहे तो ये कोई अच्छी बात नहीं। लिहाजा इस बात का ख्याल रखें कि आपके पास एक तयशुदा वक्त, कई दिन पहले से आपको वक्त मालूम है, आपका जमात के वक्त से पीछे रहना ये किसी सूरत मुनासिब नहीं है। बाजमात ईद की नमाज पढ़ना असल यही ईद है। ईद की नमाज के बाद का खुतबा सुनना ये सुन्नत है, लेकिन ईद का ईद की नमाज इमाम के साथ पढ़ने का एहतमाम करना ये असल ईद है। इसलिए नमाज में बाकायदा हाजिरी की कोशिश करें, बाजमात नमाज ज़ुरकात हो जाएगी, उसके बाद इमाम आपके सामने खुतबा देगा। खुतबे से फारिग होने के बाद आप ईद के खुतबे ही में जो दुआ होती है वही दुआ आपके लिए दुआ। ज़्यादा सही कौल के मुताबिक ईदगाह में कोई ना इज्तिमाई दुआ है ना इनफरादी तौर पर अपनी अपनी कोई दुआ है। ईदगाह में जो इमाम आपके लिए दुआ करता है वही दुआ सबकी दुआ है। इस दुआ पे बस करें और ईद की नमाज खत्म होने के बाद सब कोई हर कोई अपने अपने तौर पर उठे, और उठकर लोगों से मुलाकात करना है,
साहबा का तरीका था मुबारकबाद देते थे, आप भी एक दूसरे को मुबारकबाद, और फिर वहां से वापस लौटें तो ख्याल रखें इस बात का कि यह भी सुन्नत है कि ईदगाह जिस रास्ते आप गए दूसरे रास्ते आप वापस अपने ठिकाने तक आए, जितना मुमकिन है उतना रास्ता बदले। ये अल्लाह के नबी की सुन्नत थी कि ईद के दिन जाते एक रास्ते थे, वापस अपने घर तक दूसरे रास्ते से अल्लाह के नबी आया करते थे। ईद की सुन्नतों में से एक सुन्नत ये भी है कि ईदगाह से वापस आने के बाद अल्लाह के नबी ईदगाह में नमाज ईद से पहले या नमाज ईद के बाद कोई सुन्नत कोई नफिल अल्लाह के नबी नहीं पढ़ा करते थे। यानी ईदगाह में अल्लाह के नबी नमाज ईद से पहले या नमाज ईद के बाद कोई सुन्नत नहीं पढ़ते, लिहाजा आपके हमारे लिए भी कोई नमाज नहीं सिवाय ईद की दो रकात नमाज की और कोई रकात नहीं। लेकिन जब हम घर वापस लौट कर आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत थी कि अल्लाह के नबी ईदगाह में नहीं पढ़ते, लेकिन जब घर वापस लौटते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो रकात नमाज पढ़ा करते थे। घरों को वापस लौटने के बाद दो रकात नमाज पढ़ा करें, इसका एहतमाम हम और आपको करना चाहिए। ईद के सिलसिले में मजीद ये बात भी याद रखें, अगर कहीं ईद की नमाज मैदान में नहीं हो रही, या तो इसलिए कि ईदगाह नहीं या फिर इसलिए कि ईदगाह तो है लेकिन बारिश या किसी और रुकावट की वजह से ईदगाह तक लोग नहीं पहुंच पाते, मस्जिद में नमाज हो रही है तो मस्जिद में आने वाले लोग मस्जिद में आकर बैठने से पहले तहियतुल मस्जिद दो रकात पढ़ेंगे, इसका ईद से ताल्लुक नहीं, ये मस्जिद का हक है कि आदमी जब भी मस्जिद में दाखिल हो बैठना चाहे तो बैठने से पहले दो रकात नमाज पढ़े। तो ईद के दिन भी अगर आदमी मस्जिद में आ रहा है वो मस्जिद का हक है, ईद की नमाज से उसका ताल्लुक नहीं, दो रकात नमाज पढ़कर आदमी मस्जिद के अंदर बैठा करे। उसके अलावा और कोई नफिल नमाज और कोई सुन्नत ईद की नमाज के अलावा मस्जिद में भी आपके हमारे लिए मशरू या मसरू नहीं। ईदगाह में इस मसले का भी ख्याल रखें हम और आप कि ख्वातीन को ईदगाह पाबंदी के साथ लाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद के साथ हुक्म दिया कि औरतों को ईदगाह लाया जाए, यहां तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बास ख्वातीन ने पूछा, अल्लाह के नबी हम में से बास ख्वातीन ऐसी हैं जिनके पास चादर नहीं, वो आना चाहती है लेकिन वो पर्दा करने के लिए चादर उनके पास नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया लितुल्बिसा साहिबतुहा मिन जिल्बाबिहा, वो जो चादर तुम्हारी है तुम्हारी अपनी चादर में अपनी सहेली को भी ले लो, एक चादर में दो दो करके आ जाओ लेकिन ईदगाह अपनी औरतों को लेकर आओ। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी की इतनी ताकीद के साथ हुक्म देने के बावजूद बहुत सारे हजरात ऐसे हैं अनाफ के पास ये मसला वो ईदगाह औरतों को लाने में फितना करार देते हैं, ये गलत बात है याद रखिए। अल्लाह के नबी ने इतनी ताकीद के साथ हुक्म दिया, यहां तक कि अल्लाह के नबी से ये पूछा गया या अल्लाह के नबी ने ये बात बयान की, अब सारी औरतें ईदगाह आएंगी, कुछ औरतों का हक की हालत ऐसी भी होगी उनकी माहाना मजबूरी की वजह से वो नमाज नहीं पढ़ सकती ना। ईदगाह आने का असल मकसद तो बजाही ये लगता है कि नमाज पढ़े, जब वो नमाज नहीं पढ़ सकती नापाकी की हालत में अगर है तो क्या करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो ईदगाह में हाजिर रहेंगी, नमाज जिस वक्त होगी वो एक तरफ किनारे हो जाएंगी, पाकी की हालत में औरतें नमाज पढ़ेंगी जमात के साथ, लेकिन वो औरतें भी ईदगाह में शरीक होगी। आप अंदाजा लगाएं ये कितनी ताकीद का मसला है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी हालत में भी औरतों को ईदगाह लाने का हुक्म दिया। अहले इल्म ने उसकी हिकमत और उसकी वजह बताते हुए कहा अल्लाह के नबी ने कहा है यशहदना जमातल मुस्लिमीन व दावतहुम, एक तो मुसलमानों की इज्तिमाईयत का मौका, इस इज्तिमाईयत में किसी का पीछे रहना दुरुस्त नहीं, सारे मुसलमानों को एक साथ इकट्ठा होना चाहिए, ये इज्तिमाईयत मतलूब है। और दूसरी चीज का व दावतल मुस्लिमीन, उस दिन जो मुसलमान एक साथ मिलकर अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, वो जो इमाम दुआ करता है और सबके सब उनके पीछे आमीन कहते हैं, इस दुआ में उनको भी शामिल रहना चाहिए। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी हिकमत बताई। हाज़िरीन गिरामी, ये ईद से मुताल्लिक कुछ बुनियादी आदाब और अहकाम थे जिनका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। दूसरी बड़ी इबादत जो इन दिनों में हम और आप करेंगे वो कुर्बानी। आप जानते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस आदमी के पास इस्तेआत हो, जिस आदमी के पास ताकत हो लेकिन फिर भी कुर्बानी ना करता हो, ऐसा आदमी हमारे ईदगाह के करीब भी ना आए। अहले इल्म हजरत साहब अबू बकर सिद्दीक वगैरह के अमल की रोशनी में लिखा कि ये कुर्बानी सुन्नत मुअक्कदा, जिस आदमी के पास इस्तेआत है ताकत है उस आदमी को यह कुर्बानी करनी चाहिए।
और कुर्बानी क्या करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको बताया, कुरान में चार किस्म के जानवरों का तस्करा आया, हम और आप जिसे बकरा कहते हैं यानी मेंढा, और जिसे हम और आप छेला कहते हैं उसको उर्फ में बकरा कहा जाता है। ये दो किस्म के जानवर, दो किस्म के, यानी बकरा और मेंढा जो है, यानी छेला और मेंढा, ये दोनों के दोनों, और इनके साथ गाय और चौथे नंबर पे ऊंट, इन चारों में से। और अगर हमारे पास उर्फ में बकरे को एक लफ्ज में बकरा, हर किस्म के बकरे को बकरा कहे, तो फिर ये तीन किस्म के जानवरों में हम और आपको कुर्बानी करनी चाहिए। अल्लाह ताला ने आपको इस्तेआत दी है तो आपको जरूर कुर्बानी करने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात भी मरनी है कि एक आदमी घर का सरपरस्त अगर अपने तरफ से कुर्बानी कर रहा है तो ये कुर्बानी उसके तरफ से भी है और उसके पूरे घर वालों की तरफ से भी। आमतौर पर यह बात मशहूर है और अहनाफ के पास ये बात ज्यादा मशहूर है कि एक जानवर एक के बदले, यानी आदमी एक जानवर जबह कर रहा है तो घर के सरपरस्त की तरफ से हो गई, वो घर वालों की तरफ से नहीं होती। उनका कहना यह है एक जान के बदले में गोया एक जान कुर्बान की जा रही है, एक बकरा जबह हो रहा है तो गोया एक बकरा जबह हो रहा है। बात ऐसी नहीं, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुर्बानी कैसे हुआ करती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने की कुर्बानियों का तज़किरा करते हुए हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि आदमी एक बकरी अन्हु व अन अहली बैती, अपने और अपने घर वालों की तरफ से ज़बह किया करता था। यानी अल्लाह के नबी के जमाने में यह मामूल था, बकरी एक होती थी लेकिन पूरे घर की तरफ से काफी हुआ करती थी, एक बकरी सबकी तरफ से हुआ करती थी। और अल्लाह के नबी का मामूल क्या था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी दो बकरे ज़बह किया करते थे और दो बकरों के बारे में अल्लाह के नबी कहते थे हादा अन्नी व अम्मन लम युदही मिन उम्मती, ये मेरे और मेरी उम्मतियों में से वो लोग जिन्होंने कुर्बानी नहीं की उनकी तरफ से। जाहिर बात है बकरे दो हैं और अल्लाह के नबी और अल्लाह के नबी के उम्मतियों में से वो लोग जो कुर्बानी नहीं कर सके वो बहुत सारे लोग हैं, इसलिए ये कहना कि एक बकरा एक की तरफ से हो सकता है ये बात वल्लाहु आलम सही नहीं। इसलिए याद रखिए एक आदमी अगर कुर्बानी कर रहा है उसको चाहिए कि वो अपने और अपने घर वालों को भी उसमें शामिल कर ले। अब इसमें कुछ बारीकियां आपके सामने रखता हूँ। एक बात तो ये है कि बहुत सारे लोग घर में दो बकरे लाते हैं, दो बकरे लाने के बाद एक काम ये करते हैं कि एक तो अपनी तरफ से और दूसरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बान करते हैं, एक मेरे नाम से एक नबी के नाम से, ऐसा लोग कहते हैं। याद रखिएगा ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी तरफ से अलग से कुर्बानी करने का कोई हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया था। रिवायत ज़ईफ, हदीस ज़ईफ, लेकिन अगर हदीस सही भी हो तब भी ये हुक्म अल्लाह के नबी के चचाजाद भाई अल्लाह के नबी ने हजरत अली को उसका हुक्म दिया था। हजरत अली अल्लाह के नबी की तरफ से करते थे लेकिन वही हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान और दीगर सहाबा और उसके बाद के जो सहाबा के और छोटे छोटे सहाबा हैं उन तमाम में से किसी का ये अमल नहीं था कि वो अल्लाह के नबी के बाद अल्लाह के नबी के नाम से कुर्बानी करते हो। इसीलिए ये मसला याद रखिएगा, कुर्बानी जो करनी है वह हमें अपनी तरफ से करनी, अल्लाह के नबी के नाम से अलग से कुर्बानी करने का कोई मसला शरीयत मुतहरा के अंदर नहीं पाया जाता। और ये बात भी आप समझें, अल्लाह के नबी ने खुद ये बात बयान फरमाई है कि मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अज्री फाइल, जो आदमी किसी खैर की रहनुमाई करता है अमल करने वाले के बराबर बताने वाले को भी अल्लाह सवाब देता है। अब ये सारी कुर्बानियाँ जो हम और आप करते हैं अल्लाह के नबी के बताने ही पे करते हैं, हमारी कुर्बानियों का सवाब हमें भी मिलता है और हम सब की कुर्बानियों का सवाब खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मिलता है। जब पहले ही से अल्लाह के नबी को सारी कुर्बानियों का सवाब मिल रहा है, अलग से फिर कुर्बानी अल्लाह के नबी के नाम से अपनी तरफ से देना इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इस मसले का ख्याल रखें। और दूसरा मसला जो इस सिलसिले में हम और आप देखते हैं वो है मरहूमीन की तरफ से कुर्बानी करना। इस मसले में आप जानते हैं अल इल्म के दरमियान इख्तिलाफ बहुत ज़्यादा, इख्तिलाफ की वजह क्या है मैं आपको बताता हूँ। इख्तिलाफ की वजह यह है कि कुर्बानी एक मुस्तकिल इबादत, अल्लाह के नाम पे जानवर ज़बह करना एक मुस्तकिल इबादत, और इबादत के लिए कोई दलील होनी चाहिए, इबादत के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई सबूत होना चाहिए।
क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में खुद अल्लाह के नबी ने या आपके सहाबा ने अपने वालिदैन की तरफ से या किसी सहाबी ने अपनी वफातशुदा बीवियों की तरफ से या किसी खातून ने अपने वफातशुदा शौहर की तरफ से कुर्बानी दी? आप हदीस के ज़खीरे में देख लें, ऐसी कोई रिवायत कोई सबूत आपको नहीं मिलता। इसलिए सिलसिले में करीब तर बात जो दलाइल को जमा करने के बाद जो मालूम होती है वो ये कि मुस्तकिल किसी मरहूम शख्सियत की तरफ से जानवर ज़बह न किया जाए, यही बात ज्यादा सही है। अलबत्ता इस बात की गुंजाइश, अल्लाह के नबी जिस तरह कहते थे ये मेरे उम्मतियों की तरफ से है, ऐसे ही अगर कोई आदमी ये कहे ये मेरे और मेरे वालिदैन की तरफ से एक जानवर आप ज़बह कर रहे, आप कहिए ये मेरे घर वालों और मेरे वालिदैन की तरफ से। आप दो ज़बह कर रहे, कहिए ये मेरे वालिदैन मेरे घर वालों की तरफ से। अल्लाह ने तौफीक दी चार पांच कर रहे, सब पे नाम यही लीजिए, ये मेरे घर वालों और मेरे वालिदैन की तरफ से, या जिनकी तरफ से आप करना चाह रहे हैं। इसको कहते हैं कि जिंदों के ताबे वफातशुदा शख्सियात को रखकर कुर्बानी करना ये जायज है, ऐसा किया जा सकता है, और यही करीब तर शक्ल है। ज्यादा करीब तर शक्ल यही है कि ऐसे अंदाज में कर ली जाए। ये मरहूमीन की तरफ से कुर्बानी करने के मसले में करीब तर एक मसला है जिसका हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। हाजिर गिरामी, कुर्बानी के सिलसिले में कुछ चीज़ों का और हमको ख्याल रखना चाहिए। जानवर का इंतखाब अच्छे से अच्छा करें। आपको मालूम है ऐबदार जानवर जायज़ नहीं, या तो कुछ सिफात ऐसी हैं जो जिनके होते हुए जानवर जायज़ ही नहीं होता, और कुछ सिफात ऐसी हैं कुछ ऐब ऐसे हैं कि अगर वो ऐब पाए जाएं तो उसकी कुर्बानी देना बेहतर नहीं है। आपको मालूम है ये तयशुदा उम्र है, बकरा जिसे हम कहते हैं एक साल का होना चाहिए, छेला या मेंढा एक साल का होना चाहिए। अलबत्ता मेंढा अगर 6 माह का भी हो लेकिन सेहतमंद हो ताकतवर हो मोटा ताजा हो तो फिर उसकी कुर्बानी जायज हो सकती। गाय कम से कम 2 साल की हो और ऊंट कम से कम 5 साल का हो और उसकी अलामत आमतौर पर 1 साल के बाद उसके दांत गिरते हैं बकरे के, 2 साल के बाद गाय के, 5 साल में ऊंट के, वो जो पैदाइशी दांत होते हैं वो गिरते हैं, ये गिरना उसकी अलामत होती है कि इसका 1 साल 2 साल और 5 साल मुकम्मल हुआ। ऐसे ही जानवर का इंतखाब करें, आयबदार जानवर से अपने आप को पाक रखें। और इतना ही नहीं, जाहिरी खूबियां जितनी ज्यादा हो उतना अच्छा, देखने में अच्छा हो, आज खत काट में अच्छा हो, ठीक ठाक जानवर देख के लगे कि हाँ ये जानवर बड़ा खूबसूरत लगता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिरी खूबसूरती का भी एहतमाम किया करते थे जानवर के इंतखाब में, इसका भी ख्याल रखें। इस बात का भी ख्याल रखें कुर्बानी लोगों की नमाज होने के बाद अदा करनी चाहिए। अगर नमाज से पहले जानवर ज़बह कर दिया जाए तो वो कुर्बानी नहीं होती। हमारे इलाके में बाज़ औक़ात गफलत होती है, एक जानवर में कई लोग शरीक हैं या घर के सभी अफराद की तरफ से घर का सरपरस्त कुर्बानी कर रहा है और कुछ लोगों की अभी नमाज हुई नहीं, उनकी तरफ से कुर्बानी उनकी नमाज से पहले अगर जानवर ज़बह कर दिया जाए उनकी ये कुर्बानी नहीं होती है। अगर 2-4 लोग एक साथ शरीक, गाय में 7 लोग शरीक या ऊंट में 7 लोग शरीक हैं तो फिर याद रखिएगा, इस बात का ख्याल रखिए कि सबकी नमाज होने के बाद आपको कुर्बानी करनी चाहिए। अल्लाह के नबी नमाज पढ़ाकर फारिग हुए ईद की नमाज, तो फौरन ही आपने देखा कि एक जानवर ज़बह भी हो चुका है, उसकी चमड़ी भी छिली जा चुकी है। अल्लाह के नबी ने पूछा क्या है, साहबा ने कहा अल्लाह के नबी कुछ लोगों को खाने की जल्दी थी इसलिए ज़बह कर दी, कुर्बानी पहले कर ली। अल्लाह के नबी ने कहा इन्नमा हिया शातुल लहमिन, ये कुर्बानी की बकरी न हुई, ये गोश्त खाने के लिए काटी गई बकरी हुई, गोश्त तो मिल गया लेकिन तुम्हारी कुर्बानी गोया नहीं हुई। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इसलिए जिनकी तरफ से कुर्बानी हो रही है उनकी नमाज के बाद ही कुर्बानी करें, इसका ख्याल रखें। एक मसला ये भी याद रखें कि कसाई को कसाब को जानवर की कोई चीज उजरत के तौर पे नहीं देनी चाहिए, उसका चमड़ा उसके पैर उसका सर या उसके अपने गोश्त का कोई हिस्सा उजरत के तौर पे कसाब को नहीं देना चाहिए, कसाई को नहीं देना चाहिए। अलबत्ता ये मसला जरूर है कि उसकी उजरत पैसे की शक्ल में आप दे दें या कोई बिला उजरत काम करके चला जाए लेकिन आप खुशी से गोश्त भी उसे देते हैं जैसे दीगर मुसलमानों को देते हैं, ऐसे देने में कोई हरज नहीं है, आप जो चाहे उसे दे सकते हैं लेकिन उजरत के तौर पर उसे नहीं देना चाहिए। ईद के दिन ये मसला भी याद रखें, हमारे यहाँ ये मसला आम है बहुत मशहूर भी है कि गोश्त के 3 हिस्से होने चाहिए, एक हिस्सा खुद खाए, दूसरा अपने रिश्तेदारों को खिलाए और तीसरा हिस्सा गरीबों में बांटने के लिए। इस मामले में इतनी एहतियात लोग बरतते हैं कि बाज़ औक़ात घर के बुजुर्ग नसीहत करते हैं हमारा हिस्सा कम हो जाए तो कम हो जाए लेकिन गरीब का हिस्सा छोटा नहीं होना चाहिए, रिश्तेदारों का हिस्सा छोटा नहीं होना चाहिए। याद रखिए सही मसला ये है कि ऐसी कोई तकसीम जरूरी नहीं।
ऐसी कोई तकसीम जरूरी नहीं कि बराबर के तीन हिस्से किए जाए, लेकिन यह जरूरी है कि आपका गोश्त हर हर मुसलमान तक पहुंचे, कि आज के दिन कुर्बानी का गोश्त खाने से कोई मुसलमान महरूम ना रहे। जरूरत पड़े तो आप आधा गोश्त गरीबों में बांट दीजिए, कोई गरज नहीं। जरूरत पड़े तो आप अपने घर में थोड़ा रख लीजिए, बाकी सब गरीबों में बांट दीजिए या रिश्तेदारों में बांट दीजिए, बिल्कुल जायज है, कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन इसका ख्याल रखें कि तीन हिस्से ना करें लेकिन सब लोगों को शामिल रखें, यह जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इब्तिदा में कुर्बानियां बहुत कम हुआ करती थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया तीन दिन से ज्यादा इस गोश्त को जखीरा करके रखना जायज नहीं, तीन दिन में सारा गोश्त सारी कुर्बानी की चीजें खत्म हो जानी चाहिए। लेकिन सहाबा का दौर फिर आगे बढ़ा, अल्लाह के नबी ने सहाबा से कहा मैंने तुम्हें गोश्त जखीरा करके रोकने से मना किया था, अब तुम्हारे लिए इजाजत है कि खाओ खिलाओ और लोगों के खिलाने के बाद जखीरा करके बचा के रखना चाहो तो भी रखो, ये तीनों सूरतें तुम कर सकते हो। सहाबा की सरज अल्लाह के नबी की इस हुक्म को और सहाबा के सरज अमल को अलइल ने समझाते हुए लिखा कि इब्तिदा में मुसलमानों के हालात बड़े खराब थे, कुर्बानियां बहुत कम होती थी, सारे लोगों को गोश्त खाने को नहीं मिलता था। अल्लाह के नबी ने तब यह हुक्म दिया कि कुर्बानी के गोश्त को जखीरा करके नहीं रखा जा सकता। लेकिन बाद में जब कुर्बानियां ज्यादा होने लगी, लोगों को सबको गोश्त मिलने लगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप खाओ भी खिलाओ भी और अगर जखीरा करके कुछ हिस्सा रखते हो तो रख भी सकते हो। अल्लाह के नबी ने इस बात की इजाजत दी, इस बात का ख्याल रखें, ये मसला भी याद रखें, कुर्बानी का गोश्त गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है। आपका पड़ोसी अगर गैर मुस्लिम है, कुर्बानी का गोश्त गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है। याद रखिएगा ज़कात का माल ऐसा माल है, ज़कात का माल ऐसा माल है और ऐसे ही सदक़े फितर ऐसा माल है जो सिर्फ मुसलमान को दिया जाना चाहिए। लेकिन ये कुर्बानी और दीगर सदक़ात वगैरह मुसलमान और गैर मुस्लिम सबको दिया जा सकता है, अपनी कुर्बानी में सबको शामिल रखे। और आखिरी अहम मसला जो इस मुनासिबत से आपके सामने जिक्र करना चाहता हूँ ये कि ये कुर्बानी की ईद दो बड़ी अहम चीज़ों की तरफ हम और आपकी तवज्जो चाहती है। एक तो ये है कि अपने जानवर और अपने जानवरों की कुर्बानी की तस्वीरें और अपने जानवरों के गोश्त की तस्वीरें सोशल मीडिया पे डालना या जानवरों को लेके गली गली घूमना, ये जो है रियाकारी के बाब में दाखिल होती है। कई बार इसी वजह से नुकसान भी होता है लोगों का, एक तो दुनिया का नुकसान, दूसरा दीन का नुकसान। ख्याल रखें कि इस कुर्बानी में सबसे अहम चीज है आपका मेरा इखलास। जानवर जबा करने के बाद तस्वीरें लेना या पहले ही तस्वीरें लेना, सारे सोशल मीडिया पे डालना, फेसबुक पे डाला है, इंस्टाग्राम पे डाला हुआ है या किसी और जगह पे डाला हुआ है, सारे लोग उसकी तारीफ कर रहे हैं, ये दुरुस्त नहीं कि आप ऐसा काम करें। और दूसरी अहम बात जिसकी तरफ हमारी तवज्जो रहनी चाहिए वो ये कि जानवर है उसे सलीका नहीं, वह गंदगी करेगा। जानवर लाने के बाद, जानवर की कुर्बानी देने के बाद हम और आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि पाकी सफाई आधा ईमान, पाकी सफाई को अल्लाह के नबी ने आधा ईमान कहा। हमारे और आपकी इस ईद में ये पैगाम जाना चाहिए कि जानवर इतने सारे आए भी कटे भी कुर्बान भी हुए लेकिन इसकी वजह से गली मोहल्ले गंदा ना हुए, गली मोहल्लों में गंदगी का या बदबू का माहौल नहीं रहा। ये पैगाम है, ये दावत है, गैर मुस्लिमों के सामने इस्लाम के अच्छे तारुफ का एक मौका है कि हम और आप ये बताएं कि इस्लाम कितना पाकीजा मजहब है। ये अकीदा भी पाक दिखाता है, ये इबादतों में भी पाकी का हुक्म देता है, ये मुआमलात में पाकी सफाई की बात करता है, ये अखलाक में सफाई की बात करता है और ये हमारे और आपके रहन सहन में पाकी सफाई का हुक्म देता है। ये पैगाम भी हम और आपको इस मौके से देने की कोशिश करनी चाहिए। हाजिर गिरामी, आज के इस खुतबे जुमा में मुझे ज्यादा कुछ नहीं, यही कुछ अहकाम थे जो आने वाले दिनों में हम और आपके सामने दरपेश है। इन दिनों में हम और आपको पूरे इखलास के साथ इन आमाल को अंजाम देने की कोशिश करनी चाहिए। मैं अल्लाह ताला से ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को जो कुछ हम कहते सुनते हैं कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी और आपकी इबादतों को कबूल फरमाए, हम और आप जो कुछ कहते हैं और सुनते हैं कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफा अता फरमाए, जो परेशान हाल हैं अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमाए, जो कर्जदार हैं उनकी कर्ज की अदायगी के असबाब मुहैया फरमाए और जो लोग बेरोजगार हैं अल्लाह ताला उनको रोजगार अता फरमाए। अल्लाह ताला हम और आपको भरपूर इबादत की तौफीक अता फरमाए और हमारी और आपकी हर छोटी बड़ी इबादत को अपने फ़ज़्ल व करम से कबूल फरमा ले। अल्लाह तबारक व तआला हमारे और आपकी, इस मुल्क के हर मुसलमान की, बल्कि हर इंसाफ पसंद शहरी की,
جار و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ دین و ایمان کی حفاظت نصیب فرمائے، دشمنوں کے شر سے اللہ تعالیٰ بچائے۔ دنیا میں جہاں کہیں مسلمانوں کو تکلیف ہیں، بالخصوص فلسطین میں جو مسلمانوں پہ مشکل حالات گزر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کی حفاظت فرمائے، دشمنوں کے مکر کو اللہ تعالیٰ ناکام کرے، اللہ تعالیٰ ظالموں کی پکڑ کرے، مظلوموں کی اللہ تعالیٰ مدد فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔